क्या आपने कभी ऐसी कार देखी है जिसके पहियों में सेब लगे हों? आज एक लड़का कुदरत से कार बनाने वाला है। उसने मशीन नहीं चुनी, उसने चुनी कुदरत। हरा बांस, केले का पेड़ और खजूर के पत्ते। धीरे धीरे बांस जुड़ने लगे। केले के तने से बनी कार की बॉडी और खजूर के पत्तों से बनी सीट। सपना आकार लेने लगा। लेकिन सबसे अजीब चीज थी इस कार के पहिए। जहां टायर होने चाहिए थे वहां लगे थे लाल लाल सेब। और फिर कुदरत से बनी वो अनोखी कार गांव की सड़क पर चलने लगी। लोग हैरान थे क्योंकि कभी-कभी सबसे बड़ी खोज कुदरत से ही जन्म लेती है।